नया दिन और नया स्केपगोट। एमपी एंड राजस्थान में 12 बच्चों की डेथ हो गई है ड्यू टू टॉक्सिक कफ सिरप्स। डॉक्टर प्रवीण सोनी एमपी में एक सीनियर पीडियाट्रिशियन के ऊपर एक्शन हो रहा है क्योंकि उन्होंने गवर्नमेंट अप्रूव्ड कफ सिरप प्रिस्क्राइब करें। क्यों? बिकॉज ऑफ गवर्नमेंट एंड इंडस्ट्रियल फेलियर टू प्रोवाइड सेफ ड्रग्स। और ऐसा पहली बार नहीं हो रहा। युगांडा एंड गाम्बिया में 70 बच्चों की डेथ हो गई थी एलिजिबली ड्यू टू टॉक्सिक कफ सिरप्स मेड बाय सम ऑफ द इंडियन कंपनीज। और आपको लग रहा होगा कि इन कंपनीज पे एक्शन हुआ, बट नो, दे वर गिवन ग्रीन चिट एंड स्टिल कंटिन्यू टू फंक्शन। आपको क्या लगता है, शुड दीज कंपनीज बी हेल्ड अकाउंटेबल और नॉट?